देखिए दोस्तों, हमारा नया वूफर पहुंच चुका है। ये भी फ्लिपकार्ट से डिलीवर हुआ है यहाँ पे। ये और डिलीवर तो क्या हुआ, हम खुद लेके आए हैं इसको। ये देखिए, इसमें ये बॉक्स आया है। MRP देखो आप, पहले 34,990 रुपये। अब इसको हम ओपन करेंगे। लो भाई, ओपन करो ज़रा। अब ज़रा इसकी पूरी ओपनिंग पैकेज शुरू किया गया। का क्या बात है। वूफर का साइज़ कितना होगा कोई आइडिया नहीं है। ये हमारा बोर्ड की तरफ से 390 है। ये देखिए ज़रा, सील पैक। ओहो, इसके अंदर ओरिजिनल पैकिंग है आई थिंक। ये तो सरप्राइज हो गया, डब्बे के अंदर डब्बा। नाइस। अब ये कैसे खोलेगा देखना है। ये देखिए, ये कार्तिक ठाकुर जी हैं, विवू। ये अब इसको वाव, जस्ट वाव। पैकिंग तो काफ़ी अच्छी है। फिर से ओपन करेंगे। ऐसी बात नहीं है दोस्तों, ऑनलाइन भी काफ़ी अच्छी चीज़ें मिलती है, वो भी कम रेंज पे। आपको इसका बाद में अमाउंट भी बताया जाएगा, ये हमें कितने में मिला है। इसका MRP तो अपने बॉक्स में देखा ही है, काफ़ी ज़्यादा है। पर ये इसके साथ देखिए क्या क्या एसेसरी दी गई है। माइक वैसे वायरलेस नहीं है, मुझे बस ये थोड़ी सी कमी लगी इसमें। माइक वायरलेस होना चाहिए था। और क्या साथ में ये केबल दिखाएं। ये सेकंड केबल है, पावर केबल। खोल के दिखाओ इसको। इसका वारंटी कार्ड भी है शायद। ये आ गई हमारी पावर केबल। और क्या है, वारंटी कार्ड्स आ गए। तीसरा क्या, अच्छा स्टिकर भी है। अब दोस्तों हम बॉक्स से अनबॉक्सिंग पूरी तरह से करने वाले हैं। ये हमारा वो 390 काफ़ी बड़ा है वैसे देखने में। सरप्राइज, ये देखिए, वाओ नाइस, काफ़ी अच्छा है। कार्तिक जी ज़रा इसको ऑन करें, बैटरी है इसके अंदर, साउंड की फीलिंग ले। तो कर वाला अपना कनेक्ट। छोटे शैतान, प्रधानमंत्री तो नहीं है, छोटा शैतान भी नहीं है, छोटा सा बच्चा। ये देखो क्या लाए मामू, मामू क्या लाए, देखो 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 देखो, जाओ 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 जाओ। ये देखिए, ये